So, okay, let's start with the subject of computer network. So, computer network to abhi, if you are aware of the fact ki abhi har jagah network ke bina to kuch possible hi nahi hai. But then before I start the session, I want to ask something. How many people are from EXTC? EXTC. Just raise your hand, all those who are from EXTC. EXTC, okay. ETRX? ETRX, please raise your hand. Okay, fine. You can raise down your hand now. Okay. So, abhi, when I'm talking about this subject, ye subject sabko hai. Whether I'm talking about computers, whether I'm talking about IT, whether I'm talking about EXTC, whether I'm talking about electronics, whether I'm talking about mechanical, ye subject sabko hai. किसी को सेम फोर में है, किसी को सेम फाइव में है, किसी को सेम सिक्स में है. ये सब्जेक्ट इट फॉर्म्स द कोर बेस ऑफ एनी इंजीनियरिंग टुडे. ट्रस्ट मी. अभी हम लोग ये सब्जेक्ट कैसे पढ़ेंगे, अपना क्या अप्रोच रहेगा? सो सबसे पहले आई जस्ट इंट्रोड्यूस माई सेल्फ. आई एम प्रोफेसर अमित नरुलकर एंड आई एम वर्किंग एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर इन विद्यालंकार इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड आई एम टेकिंग दिस सब्जेक्ट फॉर लास्ट 12 इयर्स. सो ये सब्जेक्ट जब मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा, ये सब्जेक्ट के लिए आपको एक अलग से नोटबुक मेंटेन करना पड़ेगा. जहां बहुत ज्यादा लिखना पड़ेगा तो वो आपके लिए वी बुक पे आपको अवेलेबल करके दिया जाएगा. And rest everything will be in your notebook. Every damn thing would be in your notebook. So we will be having very good and fun sessions of CN. So chalo, I'll just share my screen and Shri Ganesh karte hai. Chalo. So abhi, when I'm talking about computer network, yes, I want this session to be very much interactive. Sirf main badbad karte rahunga, maza nahi aata yaar. So I want it very much interactive. So you tell me, when I'm talking about computer network, kya necessary hai? What is the necessity of computer network? Ya mere ko ek baat pehle bata, computer network matlab kya? What do you mean by computer network? A connection of computers. Connection of computers. क्यों करने का? Data transfer. Data transfer. Okay. और कुछ answer? Connection of computers क्यों करने का? Sharing the information. Communication. Sharing the information. Communication. Perfect answer. Computer network is nothing but collection of nodes connected to each other in such a way that they can communicate with each other. Why communicate? क्यों करने का? For information sharing, resource sharing, data sharing. So, आपको समझा रहेगा ना. सो कंप्यूटर नेटवर्क का अगर आप ब्लॉक डायग्राम देखोगे तो कंप्यूटर नेटवर्क इज लाइक दिस इज नोड ए, दिस इज नोड बी एंड दिस इज नोड सी कनेक्टेड इन अ मैनर कैन ऑल द थ्री मशीन्स कैन कम्युनिकेट विथ ईच अदर इज नोन एज कंप्यूटर नेटवर्क. तो ये जो आपको दिख रहा है, दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अ कंप्यूटर नेटवर्क. So, computer network ऐसा क्यों करने का? That is for communication, information sharing, resource sharing and data sharing. तो computer network एक जरा notebook में definition लिख लीजिए. Textbook कौन सा जरूरी है, क्या जरूरी है, मैं आपको बाद में जाके बताता हूं. But सबसे पहला notebook में heading दो, introduction, chapter number one. सबका chapter number one introduction है, introduction. तो उसमें सबसे पहला heading दो, computer networks. सबसे पहला हेडिंग दो, कंप्यूटर नेटवर्क्स. ठीक है. एंड यू जस्ट राइट वन स्टेटमेंट, कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड टू ईच अदर
collection of machines connected to each other in such a way that they can communicate with each other. Collection of machines connected to each other in such a way that they can communicate with each other. Collection of machines connected to each other in such a way that they can communicate with each other. For information and resource sharing. For information and resource sharing. So can you repeat? Okay, or quick. A collection of machines connected to each other in such a way that they can communicate with each other for information and resource sharing. For information and resource sharing. Or quickly a diagram draw karlo and mark this definition important for your Viva. A diagram draw karlo and mark this definition important for your Viva. Quick. जो अनम्यूट है प्लीज म्यूट कर दीजिए. जब आपको डाउट रहेगा तब आप खुद को अनम्यूट करो. चलो आई बिलीव हो गया है. यस सर डन. अभी जब तक मैं बोलू नहीं तब तक कुछ लिखने का नहीं. एकदम अच्छे से ध्यान देने का. एंड एनी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम आपको डाउट रहेगा तो प्लीज डाउट क्लेरिफाई कर लो. नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन. एंड सेकेंडली आई वुड से जो मुझे बात करना है वो चलो आगे जाके बताता हूं. सबसे पहला टाइप ऑफ कम्युनिकेशन इज नोन एज यूनिकास्ट. ना बोलोगे सर व्हाट इज यूनिकास्ट. यूनिकास्ट मतलब अगर नेटवर्क में मल्टीपल नोड्स है एंड अगर तुम्हारा मशीन ए सिर्फ एट अ गिवन पॉइंट ऑफ टाइम एक मशीन से बात करता है विच इज नोन एज 1-to-1 इट इज नोन एज यूनिकास्ट कम्युनिकेशन. द सेकेंड टाइप ऑफ कम्युनिकेशन इज नोन एज मल्टीकास्ट कम्युनिकेशन. ये जो मैं आपको अभी बता रहा हूं इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर वाइवा. दिस इज नोन एज 1-to-many. Now, what is this 1-to-many? Jab machine A interacts with more than one machine in a network. For example, A interacts with B as well as A interacts with D. This is an example of multicast communication. And the third type of communication is known as broadcast communication. So, ye jo broadcast communication hai, it is known as 1-to-all. So, 1-to-all mein kya hota hai? A is communicating with B, A is communicating with C, A is communicating with D. So, A is communicating with all the machines in the network. So unicast communication, multicast communication and broadcast communication. This is important for your Viva. What is unicast? 1-to-1. What is multicast? 1-to-many. What is broadcast? 1-to-all. Now there is always a confusion when one more term comes into the picture. This is first term and the second term is ways of communication. Now ways of communication ना friends दो तरीके के होते हैं. ना कौन से दो तरीके के होते हैं ways of communication? Number one हम लोग कहते हैं simplex and number two हम लोग कहते हैं duplex. Now what is simplex? Simplex का मतलब है one way.
इसका क्या मतलब है? When A is communicating with B, सिर्फ A B से बात करेगा, पूरे जिंदगी में B कभी A से बात नहीं कर पाएगा. एग्जाम्पल टेलीविजन, एग्जाम्पल रेडियो. आप आरजे से बात नहीं कर सकते हो 98.3 पे, आप आरजे को कॉल कर सकते हो, बट यू कैन कम्युनिकेट विद आरजे ऑन द सेम फ्रीक्वेंसी. सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन. ड्यूप्लेक्स कम्युनिकेशन का मतलब है बोथ वेज. सो बोथ वेज का क्या मतलब होता है? बोथ वेज का उसमें फर्दर कैटेगरी दिया है, हाफ ड्यूप्लेक्स एंड सेकेंड कैटेगरी है फुल ड्यूप्लेक्स. व्हाट इज हाफ ड्यूप्लेक्स? जब ए बी से बात कर रहा है तो बी ए से बात नहीं करेगा, और जब बी ए से बात कर रहा है तो ए बी से बात नहीं करेगा. सो हाफ ड्यूप्लेक्स का मतलब है वन एट अ टाइम, एंड फुल ड्यूप्लेक्स का मतलब है बोथ एट अ टाइम. मतलब जब ए बी से बात करता है, बी बी ए से बात कर पाएगा. इसका एग्जाम्पल है वॉकी टॉकी. एंड इसका एग्जाम्पल अगर आप देखोगे, दिस इज योर आज का टेलीफोन, चैट, मोबाइल कम्युनिकेशन, ये सब जाता है आपके फुल ड्यूप्लेक्स में. आप बोलोगे सर ये क्यों पढ़ा रहे हो? क्योंकि जरूरी है. टू मेक यू अवेयर ऑफ द कंसेप्ट ऑफ नेटवर्क, यू नीड टू बी अवेयर ऑफ द कंसेप्ट ऑफ टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन एंड वेज ऑफ कम्युनिकेशन. तो भाई आज के बाद आपको किसी ने भी पूछा टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन मतलब क्या, तो आप क्या आंसर दोगे? यूनिकास्ट, मल्टीकास्ट एंड ब्रॉडकास्ट. एंड वेज ऑफ कम्युनिकेशन मतलब क्या? वेज ऑफ कम्युनिकेशन मतलब सिंप्लेक्स ड्यूप्लेक्स. सिंप्लेक्स मतलब वन वे, ड्यूप्लेक्स मतलब बोथ वेज. ड्यूप्लेक्स आर फर्दर क्लासिफाइड एज हाफ ड्यूप्लेक्स एंड फुल ड्यूप्लेक्स. हाफ ड्यूप्लेक्स मतलब वन एट अ टाइम, फुल ड्यूप्लेक्स मतलब बोथ एट अ टाइम. यस, इतना क्लियर हुआ सब लोगों को? Yes or no? I want the answer. Yes, sir. Yes, sir. Yes. ठीक है, आई बिलीव आपको सबको अच्छे से समझ रहा है. तो अभी आप क्या करो, क्विकली हेडिंग दो टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, मार्क इट इज इंपॉर्टेंट फॉर योर वाइवा, एंड अगेन ऑल्सो राइट वेज ऑफ कम्युनिकेशन, मार्क इट इज इंपॉर्टेंट फॉर योर वाइवा एंड टेक डाउन. ठीक है, यू कैन सी ऑल द डायग्राम्स एट द सिंगल ग्लांस ऑन योर स्क्रीन. हेलो सर, यस टेल मी, मल्टीकास्ट में वो हर एक मशीन के साथ नहीं ना इंटरैक्ट कर सकता? हाँ, तुझे आवाज नहीं आते. हेलो सर, हेलो हेलो, हाँ बोल बोल. हाँ सर, मल्टीकास्ट मध्ये प्रत्येक मशीन बरोबर इंटरैक्ट करू शकतो का? When it is communicating with all, उसको हम लोग मल्टीकास्ट नहीं बोल पाएंगे, तो वह अपन डेला ब्रॉडकास्ट बोलना. ओके सर. आपका जैसे डायग्राम हो जाएगा क्विकली टेल मी. सर, यू आर नॉट ऑडिबल. अरे मैं कुछ बोल ही नहीं रहा हूँ. डायग्राम ड्रॉ, ये दिस इज फॉर योर वाइवा. इसके ऊपर कोई थियोरी क्वेश्चंस नहीं है. Tell me once come.
डन शैल आई प्रोसीड 2 मिनट्स यस सर ओके ओके आई विल वेट फॉर 2 मिनट्स नो सर 2 मिनट्स ओके ओके I hope all are comfortable in taking down the notes as well as the diagrams because this subject is very, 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 very important and it will be your foundation of the subject, a core branch, whether it's computer, IT, electronics, EXTC, any of the branch. Sir, done, sir. Okay. Done, sir. Okay, I'll start in a minute. Done, sir. Done, sir. Okay, chalo, let's proceed and in your notebook, give the heading as networking devices. Give the heading as networking devices. Networking devices के बिना तो network बन ही नहीं सकता तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग networking devices देखेंगे फिर अलग अलग network के architectures देखेंगे and फिर हम लोग बात करेंगे about the different types of network. तो when I'm talking about different devices I will first start with a very basic device जिसका नाम है hub. आपने सुना रहेगा ये word hub, but I'll tell you how hub works. Hub का मतलब क्या होता है? Centrally सब लोग आएंगे और मिलेंगे एक दूसरे को. तो hub का अगर मैं ये diagram draw करूँ, if you see the diagram of hub, this is device A, this is device B, this is device C, this is device D. एंड ये चारों डिवाइस एक दूसरे को कनेक्टेड है विद दिस सेंट्रल डिवाइस नोन एज हब एंड दिस इज हाउ द डिवाइसेस आर कनेक्टेड ए को बी से बात करनी है ए डेटा हब को भेजेगा बी को ए से बात करनी है बी डेटा ए को भेजेगा सी को ए से बात करनी है सी डेटा हब को भेजेगा तो हब जो है ना हब आपका बन जाता है सेंट्रल डिवाइस क्या बन जाता है आपका हब हब बन जाता है आपका सेंट्रल डिवाइस अभी ये जो आपका बन जाएगा सेंट्रल डिवाइस इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूं इसमें प्रॉब्लम ऐसा है आई जस्ट एक्सप्लेन यू हाउ इट वर्क्स हब को ना हम लोग जानते हैं एज अ डम डिवाइस आप बोलोगे सर काई के लिए इसको डम बोल रहे हो तो हब इज डम बिकॉज वेन एवर ए वॉन्ट्स टू सेंड एनी पैकेट से फॉर एग्जाम्पल ए ने ये पैकेट भेजा किसके लिए भेजा ये पैकेट से फॉर बी तो ये पैकेट पहले किसके पास जाएगा हब के पास जाएगा
ये पैकेट हब के पास जाने के बाद हब इतना येड़ा है, हब क्या करता है, ये पैकेट सबको फॉरवर्ड करता है, सबको, मतलब ये जाएगा बी के पास, ये जाएगा सी के पास, ये जाएगा डी के पास। सी उसको डिस्कार्ड करेगा, डी उसको डिस्कार्ड करेगा, बी उसको एक्सेप्ट करेगा। क्यों एक्सेप्ट करेगा? बिकॉज दिस पैकेट वॉज मेंट फॉर बी ओनली। पर हमने क्या किया, हब जब भी ऐसे पैकेट मिलता है अब सबको फॉरवर्ड करता है, एंड इसीलिए मैंने हब को बोला है भाई तू डंब है, क्योंकि तेरे को मैं बोल रहा हूं बी को भेज, तू सबको भेज रहा है। इमेजिन करो ये अगर प्राइवेट कॉन्फिडेंशियल डेटा है तो सी और डी को भी प्राइवेट कॉन्फिडेंशियल डेटा मिल जाएगा, ए और बीच में का, गलत है ये। तो दिस इज द बिगेस्ट डिसएडवांटेज ऑफ हब। हब का दूसरा डिसएडवांटेज है हब डाउन, नेटवर्क डाउन। सो हम लोग उसको कहते हैं सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। उसको क्या कहते हैं हम लोग, वी कॉल इट एज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। सो ट्राई एंड अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू। हब एक ऐसा महत्वपूर्ण डिवाइस है जो क्या करता है, हब का काम है हर एक मशीन को हर दूसरे मशीन से सेंट्रली कनेक्ट करना। सिर्फ हब का प्रॉब्लम क्या है, व्हेनेवर हब रिसीव्स एनी डेटा हब क्या करता है, हब ये डेटा सबको फॉरवर्ड करता है, सबको, जो गलत है। एंड दूसरा डिसएडवांटेज आपका क्या है, इट इज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। क्या है आपका दूसरा डिसएडवांटेज, इट इज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। हब ना आगे जाके मैं उसको क्लासिफाई करूंगा एज एक्टिव हब एंड पैसिव हब, बट मैं फिलहाल आपको एक्टिव हब और पैसिव हब के बारे में कुछ नहीं बताऊंगा, मैं उसको बताऊंगा थोड़ी देर के बाद। पर आप बोलोगे सर हब में इतना सारा लोचा है तो हम लोग हब क्यों यूज करते हैं, और आप बोलोगे सर हब ये सब किधर यूज होता है। अरे पूरा कंप्लीट तो होने दो, मैं आपको पूरा बताऊंगा कि हर एक डिवाइस का नेटवर्क में क्या लेना देना है। अभी क्या होता है फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊं, हब में प्रॉब्लम निकला कि वो डंब है, इसके लिए एक नया निकला डिवाइस, उस डिवाइस का नाम है स्विच। क्या बोला मैंने, उस डिवाइस का नाम है स्विच। इट इज एग्जैक्टली सेम एज हब, एग्जैक्टली सेम एज हब, बट उसमें एक डिफरेंस ये है कि स्विच जो है ना, स्विच एक इंटेलिजेंट डिवाइस है। कैसे, मैं आपको बताता हूं, आर्किटेक्चर एग्जैक्टली सेम, इधर आएगा आपका स्विच, इधर क्या आएगा, इधर आएगा ए, इधर आएगा बी, इधर आएगा सी, एंड हियर इट वुड बी डी, and all of these devices are centrally connected to switch. So again your switch becomes what, a central device. So hub and switch mein kya difference hai, to zara idhar dhyan do। A ne ek packet bheja, bhai ye packet batao kiske liye tha, ye packet tha B ke liye। Ye packet jab switch ke paas jayega, switch kya karega, switch ke paas ek table hoga, उस टेबल में लिखा रहेगा कि डिवाइसेस कौन से है और डिवाइसेस कौन से इंटरफेस को कनेक्टेड है। जैसे ये इंटरफेस हुआ I1, ये इंटरफेस हुआ I2, ये इंटरफेस हुआ I3, ये इंटरफेस हुआ I4। तो कैन यू टेल मी अपने पास कौन से डिवाइसेस है, ए बी सी डी। Can you tell me A का इंटरफेस कौन है, A का इंटरफेस है I1, B का इंटरफेस है I2, C का इंटरफेस है I3, D का इंटरफेस है I4। तो जैसे ये पैकेट आता है तुम्हारा स्विच क्या करता है, तुम्हारा स्विच इस टेबल में जाता है और देखता है बी, बी किसको कनेक्टेड है, बी कनेक्टेड है इंटरफेस टू को। तो अगर बी तुम्हारा इंटरफेस टू को कनेक्टेड है तो ये पैकेट सिर्फ और सिर्फ देखो किधर गया, सिर्फ और सिर्फ बी को गया वाया इंटरफेस टू। इज दिस क्लियर एवरीवन? यस सर।
दिस इज योर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड दिस इज योर इंटरव्यूअर का फेवरेट क्वेश्चन. हब एंड स्विच में क्या डिफरेंस है? तो हब मतलब क्या? हब मतलब सेंट्रल लोकेशन वाला डिवाइस. स्विच मतलब क्या? स्विच मतलब भी सेंट्रल लोकेशन वाला डिवाइस. हब इज डम, स्विच इज इंटेलिजेंट. हब क्या करता है? जो आया वो सबको फॉरवर्ड करता है, और स्विच क्या करता है? जो आया वो सिर्फ और सिर्फ किसको फॉरवर्ड करता है? वो सिर्फ और सिर्फ फॉरवर्ड करता है बी को. ठीक है, क्यों बी को? बिकॉज द पैकेट वॉज मेंट टू बी डिलीवर्ड टू बी, एंड उसके लिए वो ये मैपिंग टेबल मेंटेन करता है. कौन सा टेबल? मैपिंग टेबल. अभी बाकी हब और स्विच में कोई डिफरेंस नहीं है, बोथ वर्क इन अ वेरी मच सिमिलर मैनर. इज दिस क्लियर? क्या आपको हब और स्विच में डिफरेंस पता चल गया? हब को हम लोग कहते हैं डम, स्विच को हम लोग कहते हैं इंटेलिजेंट. यस, किसी को कुछ डाउट रहेगा क्विकली अनम्यूट करके पूछो. ओके, आई बिलीव किसी को कुछ डाउट नहीं है. लेट्स प्रोसीड. द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट डिवाइस जो आप अपने घर पे भी लगाते हो. यस, किसी को कुछ डाउट है? ओके, ये राउटर जो है ये आप अपने घर पे भी लगाते हो. आजकल तो आप इसको पॉकेट में लेके घूमते हो. कैसे? आपका मोबाइल फोन. आज जब अपने मोबाइल फोन पे हॉटस्पॉट चालू करते हो ना, योर मोबाइल फोन एक्ट एज योर राउटर. तो आप बोलोगे सर व्हाट इज अ राउटर? राउटर का दो सिग्निफिकेंस मैं आपको अभी स्क्रीन पे बता रहा हूं, जरा अच्छे से समझिए. पहला सिग्निफिकेंस है, इफ दिस इज डिवाइस ए एंड इफ दिस इज डिवाइस बी, दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर विद द हेल्प ऑफ सेट ऑफ राउटर्स आर वन आर टू आर थ्री एंड सो ऑन. तो ये जो है ना आर वन आर टू आर थ्री, दिस आर ऑल दी सेट ऑफ राउटर्स. क्या ये? दिस आर ऑल दी सेट ऑफ राउटर्स. तो राउटर का बेसिक काम है कनेक्टिंग टू और मोर डिवाइसेस इन अ नेटवर्क. क्या बोला मैंने? राउटर का काम क्या है? राउटर का काम है कनेक्टिंग टू और मोर डिवाइसेस इन अ नेटवर्क. आप जब घर पे अपने लैपटॉप को, अपने मोबाइल को, अपने डेस्कटॉप को, अपने टीवी को जब इंटरनेट कनेक्शन देते हो, तो आपके घर पे भी आपको पता है एक डिवाइस रहेगा जो रहेगा राउटर. मैं यहां पे वो राउटर का एक डायग्राम ड्रॉ करता हूं, आपको पता चलेगा आपका राउटर कुछ ऐसे दिखता है. ये जो मैं ड्रॉ करने जा रहा हूं इसका मैंने नाम दिया है फोर पोर्ट राउटर. क्या नाम दिया है? फोर पोर्ट राउटर. और इसको एक ऐसा एंटीना भी है. आप बोलोगे सर एंटीना की क्या जरूरत है? एंटीना की जरूरत है फॉर वाईफाई, वायरलेस एक्सेस. अभी इसको फोर पोर्ट क्यों बोला है? क्योंकि यहां पे चार आउटपुट पोर्ट होते हैं, पोर्ट वन, पोर्ट टू, पोर्ट थ्री, पोर्ट फोर. तो ये जो आपको दिख रहा है दिस इज पी वन, पी टू, पी थ्री, पी फोर, चार आउटपुट पोर्ट्स है. ठीक है, फिर यहां पे एक रहेगा इनपुट पोर्ट. तो वो इनपुट पोर्ट कैसे दिखता है? वो इनपुट पोर्ट ऐसे दिखता है. ठीक है, सो दिस इज योर इनपुट पोर्ट. तो मैं इनपुट लिखता हूं एंड ऑल दीज पी वन, पी टू, पी थ्री, पी फोर आर आउटपुट पोर्ट. इनपुट पोर्ट को एक केबल आपके घर पे आता रहेगा फ्रॉम आईएसपी, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, यहां पे जो आपको दिख रहा है ये वाला पार्ट, दिस इज नथिंग बट योर पावर केबल जो आपके एडाप्टर से इस राउटर को मिलता है. तो ये राउटर हम लोग घर पे भी यूज करते हैं सो दैट आई कैन कनेक्ट माय डिवाइस इन द नेटवर्क. तो राउटर का काम क्या है? राउटर का काम है दो या दो से ज्यादा मशीन्स को कनेक्ट करना नेटवर्क के अंदर. तो क्या आपको राउटर का मतलब समझा सब लोगों को? येस और नो? आई वॉन्ट द आंसर. ओके, चलो. राउटर तो आपको समझा. राउटर का एक स्पेशल केस भी आता है, पता है उसको क्या कहते हैं हम लोग? उसको कहते हैं गेटवे राउटर.
कभी कभी उसको कहते हैं गेटवे, कभी कभी उसको कहते हैं डिफॉल्ट गेटवे, कभी कभी उसको कहते हैं बॉर्डर गेटवे राउटर. सो आई कॉल इट एज गेटवे राउटर. अब बोलोगे सर ये गेटवे राउटर क्या है, तो मैं आपको यहां पे बताता हूं. जरा यहां से अच्छे से ये डायग्राम समझिए, ठीक है. ये आपका सोसाइटी है जिसका एक प्राइवेट नेटवर्क है, ठीक है. ये इसके ये जो आपको दिख रहा है ना N1, ये एक प्राइवेट नेटवर्क है, ठीक है. और ये एक पब्लिक नेटवर्क है. अभी आप बोलोगे पब्लिक नेटवर्क मतलब क्या, पब्लिक नेटवर्क मतलब इंटरनेट. पब्लिक नेटवर्क मतलब क्या, इंटरनेट. तो ये जो इंटरनेट है, ये इंटरनेट आपको आपके पब्लिक नेटवर्क से प्राइवेट नेटवर्क में कनेक्ट करना है. तो यहां पे हर नेटवर्क के बॉर्डर पे एक राउटर बैठा रहता है. दिस इज योर डिफॉल्ट गेटवे राउटर. सो व्हाट इज द जॉब ऑफ डिफॉल्ट गेटवे राउटर, टू कनेक्ट वन नेटवर्क टू अनदर नेटवर्क. सो जॉब ऑफ गेटवे राउटर इज व्हाट, कनेक्टिंग वन नेटवर्क टू अनदर डिफरेंट नेटवर्क. का वर्ड समझो मेरा, वन नेटवर्क टू अनदर डिफरेंट नेटवर्क. तो क्या आपको इतना समझा, गेटवे राउटर एंड राउटर में क्या डिफरेंस है. राउटर कनेक्ट्स टू और मोर डिवाइसेस, वेयर एज गेटवे राउटर कनेक्ट्स टू और मोर डिफरेंट नेटवर्क. इज दिस क्लियर एवरीवन. ये राउटर कहां बैठता है, तुम्हारे नेटवर्क के एज पे, जिसको हम लोग कहते हैं बॉर्डर ऑफ द नेटवर्क. गेटवे राउटर का, गेटवे राउटर ही जो है जहां से आपका डेटा अंदर आता है और आपके नेटवर्क का डेटा बाहर जाता है. तो फिलहाल जो मैंने आपको गेटवे राउटर बताया, वो समझा क्या सब लोगों को, यस और नो? यस. सो आई बिलीव आपको राउटर एंड गेटवे राउटर का डिफरेंस समझाया. अभी मैं चालू कर रहा हूं राउटर का तीसरा स्पेशल केस. वो राउटर का जो तीसरा स्पेशल केस है, उसको हम लोग कहते हैं ब्रिज. क्या कहते हैं, ब्रिज. सो कोई मेरे को बताएगा ब्रिज का मतलब क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड ब्रिज. कोई अनम्यूट करके आंसर दो, ब्रिज का मतलब क्या, ब्रिज मतलब क्या. जब मैं कहता हूं अरे वो रोड पे ब्रिज बन गया, अरे ब्रिज मतलब क्या. आई वांट आंसर, सन्नाटा नहीं रखने का. टू ऑब्जेक्ट्स कनेक्टिंग फ्रॉम वन नेटवर्क को जॉइन करता है एज अ स्विच, दो वर्क करता है ब्रिज इसमें, दो नेटवर्क और नेटवर्क को जॉइन करने के लिए. ये तो मेरे को आंसर मिला इन टर्म्स ऑफ नेटवर्क. मेरे को सिंपल ब्रिज का मतलब क्या, ब्रिज का मतलब है कनेक्टिंग टू एंड पॉइंट्स. क्या ब्रिज का मतलब है, कनेक्टिंग टू एंड पॉइंट्स, टू एंड. अच्छा मेरे को एक बात बोलो, मेरे को एक बात बोलो, मैं अभी ब्रिज के बारे में आपको क्वेश्चन पूछ रहा हूं. नीचे रिवर है और एक ब्रिज हम लोग ने बना दिया. फ्लाईओवर और ब्रिज में डिफरेंस है, हम लोग ने ब्रिज बना दिया और एक एंड पॉइंट पे रोड है, तो दूसरे एंड पॉइंट पे क्या होगा, ट्रैक्स होगा या रोड ही होगा. रोड. इमेजिन करो एक एंड एक पॉइंट से आप गाड़ी लेके अंदर जाते हो, तो आप जब अंदर जाते हो तो ब्रिज पे पूरा रास्ता दिखता है, तो दूसरे एंड पॉइंट पे जब वो बाहर निकलेगा तो वहां पे रेलवे का ट्रैक रहेगा या रोड ही रहेगा. रोड ही रहेगा. रोड रहेगा. एग्जैक्टली. रोड रहेगा. बराबर. अच्छा मेरे को बोलो, हम लोग एंटर करते हैं ट्रेन से, तो रोड रहेगा एंट्री पे या ट्रैक्स रहेगा एंट्री पे. ट्रैक्स. ट्रैक्स. और एग्जिट पे भी क्या रहेगा, ट्रैक्स. तो आपको अभी आंसर मिल गया, ब्रिज का काम क्या है, दो एंड पॉइंट को कनेक्ट करना. और वो कौन से दो एंड पॉइंट रहेंगे, दोनों एंड पॉइंट सेम रहेंगे या डिफरेंट रहेंगे. सेम रहेंगे. एग्जैक्टली. वेरी गुड. सो ब्रिज इज रिक्वायर्ड व्हेन
आपके सोसाइटी के अंदर एक नेटवर्क N1 है जो टॉवर A को दिया है, और आपके सोसाइटी के अंदर N2 है जो टॉवर B को दिया है, और इन दो नेटवर्क को मुझे कनेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे गेटवे राउटर नहीं यूज करूंगा, मैं यहाँ पे यूज करूंगा ब्रिज। सो ब्रिज कब यूज करते हैं? कनेक्टिंग टू नेटवर्क्स ऑफ द सेम टाइप। गेटवे राउटर कब यूज करते हैं? कनेक्टिंग टू नेटवर्क्स ऑफ द डिफरेंट टाइप। तो आज के बाद आपको पूछा जाएगा, टेल मी डिफरेंस बिटवीन राउटर, गेटवे राउटर एंड ब्रिज। कोई आपको गेटवे राउटर भी नहीं बोलेगा, गेटवे ही बोलेगा। तो अभी आप मेरे को बिना सोचे फटाक से आंसर दो, बिना दिमाग को तकलीफ दिए। राउटर कभी, राउटर कभी नेटवर्क को कनेक्ट करने के या डिवाइस कनेक्ट करने के लिए? डिवाइस कनेक्ट करने के लिए। डिवाइस कनेक्ट करने के लिए, वेरी गुड। अच्छा, गेटवे राउटर कभी तो इट एक्ट्स एज योर एंट्री एंड एग्जिट पॉइंट फॉर योर प्राइवेट नेटवर्क। एंड कैन यू टेल मी ब्रिज कभी कनेक्टिंग अभी एट द एंड ना मैं आपको पूरा बताऊंगा कि ये एक्चुअल में इंडस्ट्री में कैसे यूज होते रहेंगे। अभी लास्ट बट नॉट द लिस्ट क्या होता है पता है आपको, मैं इधर बताता हूं। द लास्ट डिवाइस, द मोस्ट इंपॉर्टेंट डिवाइस इज नोन एज अ रिपीटर। क्या होता है, जब स्पेसिफिकली इन फाइबर ऑप्टिक्स, आज तो आपको पता है फाइबर ऑप्टिक्स हर जगह यूज हो रहा है, ठीक है। फाइबर ऑप्टिक्स में ज्यादा सिग्नल लॉस नहीं होता है, बट इफ यू आर यूजिंग कोएक्सियल ट्विस्टेड पेयर केबल, ये देखो यहां ये आपका जो ए है बी को ऐसे केबल से कनेक्टेड है। When you transmit your data, आपका data ऐसे जाता है। Due to the physical property of cable, आगे जाके आपका data देखो क्या हो रहा है। Ultimately, data B तक मिलने के लिए हो गया पोपट। Can you tell me पोपट क्यों हुआ? क्योंकि पूरा का पूरा सिग्नल जो है ना लॉस हुआ, एंड हेंस फॉर द कम्युनिकेशन विथ कोएक्सियल केबल, ट्विस्टेड पेयर केबल, ये सिनेरियो अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जब ए बी से इतने दूरी पे कनेक्टेड है तो हम लोग थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे एक डिवाइस डालेंगे, ठीक है। थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे एक डिवाइस डालेंगे, उसको मैं कहता हूं आर। थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे एक डिवाइस डालेंगे आर, थोड़े थोड़े पॉइंट्स पे एक डिवाइस डालेंगे आर। अब बोलोगे व्हाट इज आर? आर इज योर रिपीटर। कैन यू टेल मी व्हाट इज द जॉब ऑफ रिपीटर? रिपीटर का काम है एम्प्लीफिकेशन करना। तो जो सिग्नल स्ट्रेंथ यहां से निकला है वही सिग्नल स्ट्रेंथ को लॉस होने के पहले वापस वो रीजनरेट करके सेंड करता है। देखो वापस रीजनरेट करता है और सेंड करता है, वापस रीजनरेट करता है और सेंड करता है। तो अगर यहां पे आप देखोगे नो सिग्नल लॉस, समझ रहे मैं आपको क्या कह रहा हूं? यस सर। So what is the job of repeater? Job of repeater is amplifying the signal so that there is no signal loss. So similarly, मैं आपको यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, try to understand. यहाँ पे मेरे पास दो तरीके के hubs होते हैं, active hub and a passive hub. Active hub वो है जिसके अंदर inbuilt repeater होता है, inbuilt repeater. एंड पैसिव हब वो है जिसमें रिपीटर आपको अलग से लगाना पड़ता है, रिपीटर हब के अंदर नहीं होता है।
So you require a separate repeater in a passive hub. So tell me, active hub matlab kya? Inbuilt repeater, passive hub matlab no repeater. If you need, you need to purchase it separately. Okay, so this was a brief overview about what are the different networking devices. Abhi different networking devices hum log agar ek organization banate hai to hum log usko kaise use karenge. To main yahan pe aapko ek example deta hu, jara yahan pe dhyan dijiye. Theek hai, ye aapka office ka jagah hai. Aapke office ke jagah mein yahan pe aapko milega ek building A. ठीक है, यहां पे आपको मिलेगा दूसरा बिल्डिंग बी और यहां पे आपको मिलेगा तीसरा बिल्डिंग सी. ठीक है, ट्राई टू अंडरस्टैंड. यहां पे बिल्डिंग ए है, यहां पे बिल्डिंग बी है, यहां पे बिल्डिंग सी है. ठीक है, नाउ नाउ यहां पे एक राउटर रहेगा और ये कौन सा राउटर रहेगा कोई बता पाएगा? ये रहेगा आपका गेटवे. परफेक्ट आंसर, गेटवे राउटर. तो गेटवे राउटर का काम रहेगा इंटरनेट कनेक्शन किससे लेके आने का? फ्रॉम आईएसपी, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर. फिर यहां पे अंदर मैं आपको बताता हूं, यहां पे अंदर एक राउटर रहेगा आर वन, यहां पे अंदर एक राउटर रहेगा आर टू, यहां पे अंदर एक राउटर रहेगा आर थ्री. इमेजिन करो हा, और ये कनेक्शन जो आ रहा है ये ऐसे आर थ्री को जाएगा और यही आईएसपी का कनेक्शन आर टू को जाएगा. ठीक है, एंड एंड यहां पे जो कनेक्शन रहेगा, ठीक है, यहां पे भी एक कनेक्शन जाएगा, दिस इज आर फोर. सो यहां पे भी एक कनेक्शन जाएगा आर फोर. ठीक है, तो अज्यूम करो आपका आईएसपी कौन है? एयरटेल है. अज्यूम अज्यूम आपका आपका जो आईएसपी है वो एयरटेल है. चलो मैं अभी आपको कुछ नया इसमें एक बता रहा हूं. अभी बोलोगे सर आपने बोला था राउटर हम लोग जब यूज करते हैं व्हेन वी आर कनेक्टिंग टू और मोर डिवाइसेस. यस, इट इज टू और मोर डिवाइसेस. आर वन कनेक्टेड टू आर थ्री, आर थ्री कनेक्टेड या आर वन कनेक्टेड टू आर टू या आर वन कनेक्टेड टू आर फोर. तो इट इज लाइक आई एम कनेक्टेड टू टू और मोर नेटवर्क्स, टू और मोर डिवाइसेस. तो मुझे मेरा राउटर लगेगा. सो आर वन आर टू आर थ्री आर फोर क्या है? दे आर राउटर्स. एबीसी क्या है? एबीसी आर द थ्री बिल्डिंग्स. अभी ध्यान दो, ए के अंदर वायरलेस एक्सेस बहुत ज्यादा होता है. वायरलेस एक्सेस कौन सा? वायरलेस एक्सेस. तो ए के अंदर और एक राउटर जाएगा आर, और ये राउटर आपका वाईफाई राउटर रहेगा. जो ये जो डॉट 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 दिखा रहा हूं ना, जो ये वाईफाई फ्रीक्वेंसी छोड़ेगा जिसको आप कनेक्ट करोगे. ठीक है, तो ये जो आपको R दिख रहा है ना, दिस इज योर वाईफाई राउटर. ठीक है, और वो सॉरी ये कनेक्शन इधर से नहीं रहेगा, एक्सट्रीमली सॉरी, ये कनेक्शन R3 से रहेगा ऐसे, क्योंकि R3 इज रिस्पॉन्सिबल टू टेक इंटरनेट कनेक्शन फ्रॉम R1 फॉर A. अच्छा, R2 के अंदर ना लैब्स बनाए गए, लैब्स. तो R2 से ये कनेक्शन जाएगा स्विच के पास. किसके पास जाएगा? स्विच. स्विचेस ना बहुत होते हैं. स्विचेस होते हैं 48 पोर्ट्स, 96 पोर्ट्स, 128 पोर्ट्स. तो आपके लैब में जितने भी मशीन्स है ना, मशीन वन, मशीन टू, मशीन थ्री, मशीन फोर, मशीन फाइव, मशीन सिक्स, मशीन सेवन, मशीन एट, इन सबको कनेक्शन कौन देगा पता है? इन सबको स्विच कनेक्ट रहेगा, और सब मशीन जो है ये स्विच को कनेक्टेड रहेंगे, क्योंकि आपको पता है ना दिस फॉर्म्स योर आर्किटेक्चर ऑफ स्विच. तो सब के सब डिवाइसेस किसको कनेक्टेड रहेंगे? सब के सब डिवाइसेस स्विच को कनेक्टेड रहेंगे. दिस इज हाउ योर स्विच विल वर्क. ठीक है, एंड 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 जरा ट्राई टू अंडरस्टैंड,
ए और बी अगर एक दूसरे से एक छोटा सा कनेक्शन करना चाहते हैं तो ए को भी एयरटेल का कनेक्शन आ रहा है, बी को भी एयरटेल का कनेक्शन आ रहा है, तो मैं ए और बी को कैसे जोड़ूंगा बताओ, कौन सा डिवाइस लगेगा मुझे ए और बी को जोड़ने के लिए? ब्रिज। ब्रिज, वेरी गुड। तो इनके बीच में जो एक डिवाइस आएगा वो रहेगा ब्रिज। ठीक है, अभी बोलोगे सर आपने रिपीटर किधर यूज किया, मैं इधर रिपीटर यूज करता हूं क्योंकि ये बहुत लॉन्ग डिस्टेंस है। तो ये जो मैंने ड्रॉ किया है ना रेड से, दीज आर योर रिपीटर्स। तो चलो मेरे को एक बात बोलो, आपको एक क्वेश्चन आया एग्जाम में कि भाई नेटवर्क डिजाइन करके दो, तो नेटवर्क डिजाइन करने के लिए दिस वुड बी योर ब्लॉक डायग्राम। तो आपका अजम्पशन क्या रहेगा, एक बहुत बड़ा कंपनी है जिसके अंदर तीन बिल्डिंग्स है ए बी एंड सी। गेट पे हम लोग एक राउटर रखेंगे जो आईएसपी से डेटा लेके आएगा, वो कौन सा रहेगा, गेटवे राउटर। कौन सा रहेगा वो, गेटवे राउटर। गेटवे राउटर से डेटा एक राउटर के पास जाएगा जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन करेगा नेट का, ए के राउटर को, बी के राउटर को एंड सी के राउटर को। फिर ए को अगर सिर्फ वाईफाई एक्सेस चाहिए तो ए का राउटर जो R3 है वो अंदर वाले वाईफाई राउटर को कनेक्टेड रहेगा। अगर आपको एक बड़े ऐसे मशीन सेटअप करने हैं, लैब सेटअप करना है, तो आपका जो राउटर है वो कनेक्शन आपके हब या स्विच को दिया जाएगा और सब डिवाइसेस उस लैब में उस स्विच को कनेक्टेड रहेंगे। मोस्ट ऑफ द कॉलेज विल हैव दिस आर्किटेक्चर। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अगर आपको दो सिमिलर नेटवर्क को कनेक्ट करना है, जैसे आई वॉन्ट टू फॉर्म अ प्राइवेट छोटा सा स्मॉल कनेक्शन बिटवीन ए एंड बी, तो मैं वॉट आई डू इज आई विल हैव अ ब्रिज कनेक्टेड बिटवीन दिस टू नेटवर्क्स विच आर ऑफ द सेम टाइप। तो क्या आपको ये डिवाइसेस आपके भेजे में घुस गए, येस और नो? किसी को कुछ भी डाउट है क्या? क्या आपको अच्छे से समझ रहा है जो मैं आपको बोल रहा हूँ, हाँ या ना? यस सर। आर यू श्योर अबाउट इट? सर राउटर डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए यूज होते हैं, तो यहाँ पे राउटर ने राउटर को भी कनेक्ट कर सकते हैं ऐसा? हाँ, राउटर कैन कनेक्ट टू अदर राउटर, दैट अदर राउटर इज नथिंग बट डिवाइस। इट्स अ नेटवर्किंग डिवाइस, इट इज नॉट ऑलवेज की इट विल बी कनेक्टिंग टू योर कंप्यूटर, it will connect to any other networking device. Okay sir. तो ये मुझे ना पहले आगे बढ़ने के पहले genuine feedback चाहिए, क्या आप सब लोग को समझ रहे हैं? तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, एकदम ईमानदारी से आंसर देने का, हाँ या ना? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Hello. Okay. Yes, बोला. Sir वो A में जो Wi-Fi access है वो वाला मेरे को नहीं समझा, मतलब वो क्या कर रहे हो? ए में वाईफाई एक्सेस का मतलब क्या है कि ए बिल्डिंग के अंदर सब वाईफाई यूज करते हैं, अपना मोबाइल फोन, अपना लैपटॉप, तो वायर्ड कनेक्शन की क्या जरूरत है? अच्छा, तो उसमें क्या किया हम लोगों ने, उसमें हम लोगों ने R3 से डेटा लिया जो R1 से आ रहा है इंटरनेट कनेक्शन, और वो एक वाईफाई राउटर को दिया, और वो जो डॉट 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 दिख रहा है वो तुम्हारा वाईफाई का सिग्नल है। ओके सर, थैंक यू। सर स्विच और राउटर में क्या डिफरेंस है, मतलब फंक्शनलिटीज में? स्विच और राउटर में फंक्शनलिटी में ये डिफरेंस है कि तुम्हारा जो राउटर है वो आगे जाके मैं बताऊंगा, इट वर्क्स ऑन द नेटवर्क लेयर, एंड जो तुम्हारा स्विच है इट वर्क्स समथिंग ऑन द डेटा लिंक लेयर। जब आपको इंटरनेट कनेक्शन लेना है और आगे देना है तो यू विल यूज राउटर। अगर आपको एक ही कंप्यूटर को इंटरनेट कनेक्शन देना है तो यू विल यूज राउटर। बट जब आपको इंटरनेट कनेक्शन मल्टीपल डिवाइसेस को देना है तो राउटर का लिमिटेशन आता है नंबर ऑफ पोर्ट्स पे, तो अपने को तभी लगेगा स्विच। ओके तो चलो मेरे को फटाफट बोलो, आपको सब डिवाइसेस दिमाग में घुस गए अच्छे से, यस और नो? Yes, sir. Yes, sir. Sir,
हेलो यस एवरीवन सर एक डाउट है हेलो यस एवरीवन आपको समझा है हेलो हेलो एम आई ऑडिबल एम आई ऑडिबल यस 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 सर एक डाउट है ओके बोला ना सर आता तुम्ही तर बोले गेटवे राउटरला एक तो आर वन राउटर कनेक्ट केलेला तो आर वन राउटर म्हणजे नेम काय दिलेलं तुम्ही काय म्हणाले इट्स अ नॉर्मल राउटर जो गेटवे राउटर से कनेक्शन लेता है एंड फर्दर राउटर को डिस्ट्रीब्यूट करता है तो इट इज ओनली एक्टिंग एज अ इंटरफेस ओके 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 सर ओके चलो राइट डाउन इन योर नोटबुक अच्छा और एक बात जो मुझे एकदम क्लियर करनी है Everyone comfortable writing in notebook, right? क्योंकि end of the day आपके notebook में network का सब कुछ रहेगा आगे जाके आपको CNA, CCNA भी करना है ना तो ये सब important है But tell me, is everyone comfortable in writing? जिधर बहुत ज्यादा writing है उसका hand written copy आपके ebook पे upload हो जाएगा Is it fine? Yes, sir. Yes, sir. Okay, चलो write down in your notebook. Write down on your notebook. Networking devices. Okay. Write down number one, hub. Okay. उसमें लिखिए It is a central device. It is a central device to which all the multiple devices are connected. To which all the multiple devices are connected. अभी डायग्राम कोई ड्रॉ नहीं करेगा वो डायग्राम के लिए जगह छोड़ो जो आपको लेफ्ट हैंड साइड पे ऊपर दिख रहा है हब के डायग्राम के लिए जगह छोड़ो एज शोन अबाव इफ एनी डिवाइस फॉर एग्जांपल ए एज शोन अबाव इफ एनी डिवाइस फॉर एग्जांपल ए wants to send data for example to B then this data will be forwarded to This data will be forwarded to. Answer बताओ. Will be forwarded to whom? Will be forwarded to every connected device. Will be forwarded to hub. Will be forwarded to hub. And hub will forward it to all. And hub will forward it to all. Comma, and hence hub is known as a dumb device. एक लाइन छोड़ के लिखिए डिसएडवांटेज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर फुल स्टॉप
एक लाइन छोड़ के लिखिए टाइप्स ऑफ हब नंबर वन एक्टिव हब उसमें लिखिए इट हैज इनबिल्ट रिपीटर एंड नंबर टू पैसिव हब लिखो it needs separate repeater full stop second likho switch it is same as hub but is intelligent. It is same as hub but is intelligent. डायग्राम के लिए जगह छोड़ो और फिर लिखो as shown above when any device example a sends data to any other device example b comma it is forwarded to switch and switch only forwards to b with the help of the mapping table. ठीक है, फिर लिखिए तीसरा राउटर. A device that connects two or more devices in the network. Full stop. राइट साइड ऊपर जो ट्रेन वाला डायग्राम दिख रहा है ना, A R1 R2 R3 B, उसके लिए जगह छोड़ो और उसके बाद लिखो उसी में T
typically at homes, wireless routers are used. Typically at homes, wireless routers are used. Wireless routers are used. ठीक है, फिर वो सेकेंड डायग्राम जो है ना, फोर पोर्ट राउटर जिसमें चार आउटपुट पोर्ट है, जिसमें आप आपका पीसी कनेक्ट कर सकते हो, टीवी कनेक्ट कर सकते हो, लैपटॉप कनेक्ट कर सकते हो और कोई और एक पीसी कनेक्ट कर सकते हो। एक ब्लू कलर का जो दिख रहा है वो इनपुट आएगा आपके आईएसपी से। तो वो सेकेंड डायग्राम के लिए जगह छोड़िए और फिर लिखिए गेटवे राउटर। गेटवे राउटर This router connects two different network. This router connects two different networks. Two different networks. Generally, it sits on the entry and exit point of a network. Generally, it sits on the entry and exit point of the network. Generally, it sits on the entry and exit point of the network. ठीक है, डायग्राम के लिए जगह छोड़िए, फिर लिखो ब्रिज। ब्रिज अ डिवाइस दैट कनेक्ट्स टू और मोर सेम नेटवर्क। A device that connects two or more same networks. Two or more same networks. And diagram के लिए जगह छोड़ो, sixth लिखो repeater. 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 First diagram जो दिख रहा है ना A और B और वो आगे आगे जैसे signal loss होते जा रहे, उस diagram के लिए जगह छोड़ो और उसके नीचे लिखो as shown above. पहला वाले diagram के लिए जगह छोड़ो और फिर लिखो as shown above. The signal strength is lost. The signal strength is lost in long distance communication. The signal strength is lost in long distance communication. And hence, at a periodic location, comma, an amplifier. Sir, and hence. And hence at periodic location an amplifier known as a repeater is needed
ठीक है, सेकेंड डायग्राम के लिए जगह छोड़ो, ठीक है। चलो एक काम करो, अभी क्विकली आपके स्क्रीन पे आपको फिलहाल स्विच का डायग्राम दिख रहा है, गेटवे का डायग्राम दिख रहा है, ब्रिज का डायग्राम दिख रहा है और रिपीटर के दोनों डायग्राम दिख रहे हैं। कंप्लीट दिस बोथ द डायग्राम्स, सॉरी ऑल फोर डायग्राम्स। बाद में हम लोग राउटर और हब का करते हैं। चलो ये फटाफट कंप्लीट करो। आपको जूम करके दिख रहा है ना प्रॉपर? हाँ सर। सर स्विच का, ब्रिज का और रिपीटर का डायग्राम से ड्रॉ करना है ना सर? स्विच, ब्रिज, रिपीटर एंड गेटवे भी है ना? हो गया सर, डन। हाँ
One moment. Sir, wait. चलो कंप्लीट हब एज वेल एज राउटर के दोनों डायग्राम्स, हब एज वेल एज राउटर के दोनों डायग्राम्स. सर एग्जाम में ये बनाना होगा. एग्जाम में व्हेन यू हैव द क्वेश्चन फॉर एक्सप्लेन डिफरेंट नेटवर्किंग डिवाइसेस सो दैट कम्स फॉर 10 मार्क्स. सो यू हैव टू एक्सप्लेन बिकॉज देखोगे एक्सप्लेनेशन का मैं मैक्सिमम मार्क्स वुड बी फॉर एक्सप्लेनेशन एंड डायग्राम. तो आपको ये बनाना पड़ेगा. बोल. वो एक्चुअली मेरा हब और स्विच का थ्योरी रह गया नेट इशू के वजह से. तो एंड ऑफ द लेक्चर बताता हूँ. एंड ऑफ द लेक्चर आई डिक्टेट दैट. चलेगा ना? ओके हुआ कंप्लीट तो बतावा. नो सर वेट प्लीज. हेलो सर. डन सर. डन सर. बोला बोला. सर स्विच सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर नहीं है? स्विच भी सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर है. सर कैसे सर सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर मतलब? सर ये सिंगल व्हेन इफ स्विच फेल्स
इफ स्विच फेल्स देन जो भी डेटा है वो आगे किसी के पास फॉरवर्ड ही नहीं होगा ना, इसके लिए उसको सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर बोला है। समझा सर? और फिर राउटर का भी सेम ही रहेगा ना फिर? राउटर कैन नॉट बी सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। हाँ घर के लिए वो, बट ऑब्वियसली इट इज अ सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। बट राउटर्स का कैसा रहता है, देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट माय सिंगल राउटर इज कनेक्टेड टू मल्टीपल राउटर्स। तो जब मल्टीपल राउटर्स को कनेक्टेड है तो स्टिल यू हैव अ चांस ऑफ गेटिंग अ कनेक्टिविटी फ्रॉम अदर राउटर विच हैज नॉट फेल्ड। सो आई विल जस्ट शो यू। ओके सर, बाय बायपासिंग द। हाँ तो ये ऐसा है, ये R1 है, ये R2 है, ये R3 है, ये R4 है, और ये ऐसा कनेक्शन है। अज्यूम अगर ये फेल भी हो गया ना ये, तो स्टिल देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ द कनेक्शन टू रीच टू R2 वाया R4 और वाया R3। और ये भी फेल हो गया ना, ये भी फेल हो गया, तो स्टिल R3 कैन कम्युनिकेट विद R4 वाया R2। सो इन दिस केस आई विल नॉट से राउटर इज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। ओके सर। ओके चलो, ये जो मैंने बनाया था वो क्या आपको एग्जाम में बनाना नहीं है, बट दैट इज ओनली टू अंडरस्टैंड कि हाँ भाई ये कैसे एग्जैक्टली डिवाइसेस कहाँ कहाँ यूज होते हैं। तो फॉर योर रेफरेंस आप एज सच डायग्राम ड्रॉ करने की जरूरत तो नहीं है, बट देन आप ये स्ट्रक्चर याद करके रखो कि कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होता है। या चाहिए तो आप ड्रॉ कर लो एग्जाम में, अगर मतलब दिस इज ओनली फ्रॉम अ एडेड नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू, नथिंग एल्स। सो चाहिए तो लिखो, फॉर एग्जाम्पल network distribution to three buildings A, B and C, network distribution to three buildings A, B and C। ये जो इधर आपको ऑरेंज में दिख रहा है ना फ्रेंड्स, ये ऑरेंज में जो दिख रहा है वो क्या है बताओ मुझे? दिस इज नथिंग बट योर लैब। ये आपके रेफरेंस के लिए लिख रहा हूं, दिस इज नथिंग बट योर लैब। मतलब मल्टीपल डिवाइसेस आर कनेक्टेड टू दिस स्विच। आर वन गेटवे से लेता है अंदर आपका नेटवर्क, आर थ्री को डिस्ट्रीब्यूट करता है, आर टू को करता है, आर फोर को करता है, आर टू सी का है, आर थ्री ए का है, आर फोर बी का है, एंड ए और बी एक छोटा सा नेटवर्क क्रिएट करते हैं विद द हेल्प ऑफ ब्रिज। तो ये आपके रेफरेंस के लिए सिर्फ डायग्राम ड्रॉ करके रखिए, प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन। सभी कांट हियर यू। अरे मैं म्यूट हूँ, मैंने तुमको डायग्राम ड्रॉ करने के लिए बोला है। ओके सर। हाँ डू इट क्विकली। हेलो हेलो सर। यस टेल मी, बोला। सो एक्चुअली आई लॉस्ट व्हाट वाज हैपनिंग बिकॉज़ ऑफ नेटवर्क इश्यूज व्हिच इज दिस डायग्राम। आई मीन दिस डायग्राम इज ओनली फॉर योर रेफरेंस, ओनली फ्रॉम अ नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू। फॉर एग्जांपल सेटिंग अप अ नेटवर्क फॉर ए बी एंड सी। ए बी एंड सी आर द थ्री बिल्डिंग्स ऑफ अ सेम ऑर्गेनाइजेशन। ऑलराइट सर, थैंक यू। मोस्ट वेलकम।
प्लीज म्यूट, जिन्होंने गलती से अनम्यूट किया है। हाँ बोला कैनल, हेलो। ओके गाइस, शैल आई प्रोसीड और विल वेट फॉर 2 मिनट्स? वेट 2 मिनट्स सर। ओके ओके। Yes, yes, I'll start in a minute. चलो लेट्स प्रोसीड एंड नाउ इन योर नोटबुक गिव द हेडिंग एज होपफुली द डायग्राम इज कंप्लीट and now you give the heading as topology and mark it as very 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 important topology. topology का मतलब है architecture of the network. क्या बोला मैंने? टोपोलॉजी का मतलब है आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क. सो आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क, देर आर बेसिकली 5 टोपोलॉजीज दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड. 4 बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी एंड मैश टोपोलॉजी. हम लोग सर ये सब क्या है? तो दिस इज नथिंग बट आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क, हाउ द डिवाइसेस आर कनेक्टेड टू ईच अदर. तो बस टोपोलॉजी का डायग्राम कुछ सिंपल है, दे आर द कलेक्शन ऑफ डिवाइसेस कनेक्टेड इन सीरियल फैशन. सीरियल फैशन का मतलब क्या है? इन दिस मैनर, ए कनेक्टेड टू बी, कनेक्टेड टू सी, कनेक्टेड टू डी. और ये जो दंडी दिख रही है इसको हम लोग कहते हैं N/W, मतलब नेटवर्क. ठीक है, रिंग टोपोलॉजी का क्या मतलब है? रिंग टोपोलॉजी इज नथिंग बट अ बस टोपोलॉजी, कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड सीरियली टू ईच अदर बट इन सर्क्यूलर मैनर. मतलब क्या? ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, डी के बाद वापस ए. So I will now first cover explanation of ring topology and bus topology. I hope I am audible. Okay. So what I'm trying to tell you is how this will work. सबसे पहली बात, दोनों एक साथ पढ़ाऊंगा, दोनों bus भी और ring भी, दोनों का problem है single break in a cable. A और D का cable break हुआ,
सी और बी का केबल ब्रेक हुआ, बी और सी का केबल ब्रेक हुआ, बस में रिंग में पूरा नेटवर्क डाउन, बिगेस्ट डिसएडवांटेज. सिंगल ब्रेक इन अ केबल विल ब्रिंग द एंटायर नेटवर्क गो डाउन. चलो आगे बात करता हूं मैं अबाउट बस टोपोलॉजी, ट्राई टू अंडरस्टैंड. यहां पे ए ने एक पैकेट सेंड किया, किसको? बी को. तो ये इस तरह से जाएगा. अगर सी ने एक पैकेट बी को सेंड किया, आपको पता है कैसे जाएगा वो? सी से डी के पास, डी से ए के पास, ए से बी के पास. क्यों पता है? क्योंकि तुम्हारा बस यूनिडायरेक्शनल है. यूनिडायरेक्शनल मतलब क्या? इधर इट विल ट्रांसमिट इन ए टू डी फैशन और इट विल ट्रांसमिट इन डी टू ए फैशन. अब बोलोगे सर डी ने ए को कैसे भेजा? डी ने जब पैकेट ए को भेजा ना, वो सेम लाइन पे रिवर्स ऑर्डर में आता है, और रिवर्स ऑर्डर में जब आता है ना तो वो किधर रुकता नहीं है, सीधा ए के पास आके रुकता है और वापस ए टू डी कम्युनिकेशन चालू करता है. इसके लिए इसको कभी कभी हम कहते हैं लॉजिकल रिंग. नाउ व्हाई लॉजिकल? देयर इज नो फिजिकल कनेक्शन फ्रॉम डी टू ए, बट डी के बाद डायरेक्टली डेटा ए के पास पास होता है यही लाइन पे, जिस लाइन से ए टू डी जा रहा है वही लाइन पे रिवर्स गियर डाला जाता है. और रिवर्स में जब आता है ना, ना पैकेट सी के पास रुकेगा ना बी के पास रुकेगा, सीधा ए के पास आएगा और ए से वापस ट्रांसमिशन फॉरवर्ड डायरेक्शन में चालू होगा. सो इट इज यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. मतलब अभी ये पैकेट का डायरेक्शन दिख रहा है, ए से कहां जाएगा? बी के पास. बी से कहां जाएगा? सी के पास. सी से कहां जाएगा? डी के पास. तो पैकेट अभी इधर पहुंच गया, इधर किसके पास? डी के पास. डी के बाद वो अगर आगे जाना चाहता है तो वो डी से आएगा ए के पास, यही केबल से. ये जो आपको दिख रहा है ना, यही केबल से वो पीछे जाएगा. पर जब वो रिवर्स में जाएगा ना, तो किधर रुकेगा नहीं, इट विल डायरेक्टली गो टू ए एंड अगेन ए से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा. तो फॉर एग्जाम्पल, अगर सी को डी को पैकेट भेजना है, सी को डी को पैकेट भेजना है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है. पर अगर डी को बी को पैकेट भेजना है तो डी से पैकेट निकलेगा, ए के पास जाएगा, ए से बी के पास जाएगा. व्हाट इफ बी वांट्स टू कम्युनिकेट विद सी? सिंपल है, बी टू सी. व्हाट इफ सी वांट्स टू कम्युनिकेट विद बी? सी टू डी, फिर रिवर्स गियर डाला, सीधा आके ए के पास रुका, फिर ए से बी. आपको समझा? Yes, sir. समझा? इट सो ये इसका लोचा क्या है? इट इज यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. अरे ये लोचा नहीं है, लोचा सबसे बड़ा अभी है. जरा देखो, ए ने ट्रांसमिशन चालू किया और इधर बी ने भी ट्रांसमिशन चालू किया, तो ए और बी के दोनों के पैकेट आगे जाके टकराएंगे. टकराएंगे तो इट विल लीड टू अ प्रॉब्लम ऑफ कोलिजन. कोलिजन होगा तो आपका पैकेट सक्सेसफुली रिसीवर को डिलीवर नहीं होगा. समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं आपको? ए और बी ने डेटा ट्रांसमिशन लगभग सेम टाइम पे चालू किया, तो पॉसिबिलिटी है ए और बी के पैकेट कोलाइड हो. कोलाइड हुए तो आपका जो ट्रांसमिशन है वो रुक जाएगा. सो नाउ कैन यू टेल मी हम लोग इसको सेफ गार्ड कैसे करेंगे? सर स्विच के एक बार में हम लोग इसको सेफ गार्ड कैसे करेंगे? एक बार एट अ टाइम एक ही पैकेट जाना चाहिए, बराबर? यस. पर वो कैसे? तो उसके लिए हम डिजाइन करेंगे, इधर येलो में बता रहा हूं, हम लोग डिजाइन करेंगे ये टोकन. दिख रहा है आपको येलो में मैंने टोकन बनाया? ये टोकन ए के पास जाएगा और ए को बोलेगा भाई तेरे को डेटा ट्रांसफर करना है. ए बोलेगा नहीं चल भाड़ पे जा. ये टोकन बी के पास जाएगा. बी को पूछेगा तेरे को डेटा ट्रांसफर करना है? बी बोलेगा हाँ. तो अभी बी टोकन अक्वायर करेगा तो सिर्फ बी ये डेटा को सेंड कर पाएगा. फिर टोकन रिलीज होगा, टोकन जाएगा सी के पास. सी को करना है, सी बोलेगा नहीं तो जाएगा तुम्हारा टोकन डी के पास. डी को करना है, डी बोलता है नहीं तो जाएगा टोकन वापस ए के पास. और ये टोकन घूमते रहेगा, जिस किसी को डेटा ट्रांसफर करना है वो टोकन को अक्वायर करेगा. समझा क्या? हेलो.
Yes, sir. Is it clear? Yes, sir. Okay. The same thing will happen in this ring topology. Same thing. मतलब इधर भी टोकन लगेगा, ठीक है. एंड रिंग टोपोलॉजी का भी वही लोचा है. क्या लोचा है? इट इज यूनिडिरेक्शनल इन नेचर. क्या लोचा है? इट इज यूनिडिरेक्शनल इन नेचर. मतलब आई कांट सेंड माय डेटा फ्रॉम डी ए टू डी. इट विल गो फ्रॉम ए टू बी, बी टू सी, सी टू डी. डायरेक्टली ए टू डी नहीं जाएगा, ठीक है. तो वो यूनिडिरेक्शनली है. बाकी पूरा बस एंड रिंग का कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली सेम है. एग्जैक्टली सेम. इज दिस क्लियर एवरीवन? ओके. सो नाउ द थर्ड टोपोलॉजी दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज नोन एज स्टार टोपोलॉजी. व्हाट इज स्टार टोपोलॉजी? इधर ध्यान दो. ये है आपका हब या स्विच जो भी है. दिस इज A, this is B, this is C, this is D. तो ये जो बन रहा है ना, ये स्टार टोपोलॉजी है. All devices connected through a central device. A का केबल ब्रेक हुआ तो पूरा नेटवर्क डाउन नहीं होगा, सिर्फ A डिस्कनेक्ट हो जाएगा. So what was the disadvantage with bus and ring? Single break in a cable will bring the entire network down. इधर वैसा नहीं है. इधर अगर ए का केबल ब्रेक हुआ तो सिर्फ ए फेल होगा, ठीक है. बट इसमें प्रॉब्लम है सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर. आप इधर हब यूज करो या आप इधर स्विच यूज करो, जो यूज करना है यूज करो. बट यहां पे प्रॉब्लम क्या है? सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर. हब या स्विच डाउन तो पूरा नेटवर्क डाउन. इसके लिए एक स्पेशल टोपोलॉजी बनाया which is said to be the reliable topology. क्यों reliable बोला गया है जरा ध्यान दो. Mesh topology. अभी last time literally एक ने उमेश लिखा था, तो it is not उमेश, it is mesh. ठीक है. तो हर device is connected to every other device. चेक कर लो. A is connected to B, C, D. B is connected to A, C, D. C is connected to ABC, D is connected to ABC. Sorry, C is connected to ABD, D is connected to ABC. Every node is connected to every other node. Imagine करो A और C का cable break हुआ, still A को C को data send कर सकता है via B और via D. समझा ना? Yes. अगर एक रूट फेल होता है स्टिल यू कैन कम्युनिकेट एंड हेंस दिस इज सेड टू बी मोस्ट रिलायबल. बट this is very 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 costly because you need n into n minus 1 divided by 2 number of links. n is what? Number of devices. Links मतलब क्या? जो और devices को connect करते हैं. तो आपको यहाँ पे कितने device दिख रहे? 4. और कितने lines दिख रहे जो ये चारों device को connect करते हैं? 6. तो इस formula में डालो 4 into 3 divided by 2. 4 is what? Number of devices. N equal to 4. So 4 into 4 minus 1, that is 3. 4 into 3 is 12. 12 divided by 2 is 6. So how many links you require with mesh topology? N into N minus 1 divided by 2 number of links. Is this clear, everyone? Yes, sir. So आपको चारों टोपोलॉजी में वाइवा में पूछा भाई कौन सा टोपोलॉजी एकदम रिलायबल. आंसर देने का मैश. आपको पूछेंगे क्यों? क्योंकि एवरी डिवाइस इज कनेक्टेड टू एवरी अदर डिवाइसेस. बट क्या डिसएडवांटेज है? इट इज वेरी कॉस्टली. कितना कॉस्ट आएगा? इट रिक्वायर्स हाउ मेनी लिंक्स? एन इंटू एन माइनस वन होल डिवाइडेड बाय टू नंबर ऑफ लिंक्स आपको लगेंगे. इज दिस क्लियर? ओके. सो राइट डाउन टोपोलॉजी. टोपोलॉजी उसमें लिखो इट इज द आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क. टोपोलॉजी इट इज द आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क. इट इज द आर्किटेक्चर ऑफ द नेटवर्क. ठीक है. नंबर वन बस टोपोलॉजी. अभी मैं जैसे बोलूंगा
अभी के अभी जैसे मैं आपको टाइम देते जाऊंगा फॉर ड्राइंग द डायग्राम. नंबर वन बस टोपोलॉजी, कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड इन अ सीरियल फैशन. कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड इन अ सीरियल फैशन. कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड इन सीरियल फैशन. अच्छा अभी ना सिर्फ कौन सा डायग्राम ड्रॉ करना पता है, सुन लो, हाँ सुन लो, अच्छे से सुन लो, कोई मिस्टेक नहीं करोगे. सिर्फ आपको कौन सा डायग्राम ड्रॉ करना पता है, ए बी सी डी ऑरेंज लाइंस. वो डी टू ए जो डॉटेड लाइन है वो भी कनेक्ट नहीं करना है, कोलिजन भी नहीं बताना है, येलो कलर का टोकन भी नहीं बताना है. सिर्फ चार डिवाइसेस कनेक्टेड वाया अ कॉमन लाइन नोन एज नेटवर्क, बस. ना वो डी टू ए डॉटेड लाइन ड्रॉ करना है, ना कोलिजन ड्रॉ करना है, ना येलो कलर का टोकन ड्रॉ करना है. चलो कंप्लीट ये डायग्राम फटाफट, अभी के अभी आपको आंसर लिखते लिखते आपको मैं बताते जाऊंगा. ओके डायग्राम हो गया रहेगा, सिंपल था, राइट डाउन. इट इज यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. बस में सर. इट इज यूनिडायरेक्शनल, नेक्स्ट पॉइंट डायग्राम के बाद. ओके. इट इज यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. एंड हेंस इट इज ऑल्सो नोन एज लॉजिकल रिंग. And hence it is also known as logical ring. And hence it is also known as logical ring. ठीक है, फिर वापस ये डायग्राम ड्रॉ करो with D2A connected with dotted lines. ना collision draw करना है, ना token draw करना है, same diagram with dotted lines connecting D2A. एंड डी टू ए को बताने का, ऐसा जो डॉटेड लाइन है उसको बताने का लॉजिकल रिंग. क्यों लॉजिकल? देयर इज नो फिजिकल कनेक्शन फ्रॉम डी टू ए. नेक्स्ट पॉइंट लिखो. नेक्स्ट पॉइंट लिखो. एक लिखे ड्रॉबैक. ड्रॉबैक, सिंगल ब्रेक इन अ केबल विल ब्रिंग द एंटायर नेटवर्क गो डाउन. सिंगल ब्रेक इन अ केबल will make the entire network go down. Single break in a cable will bring the entire network go down. Single break in a cable will bring the entire cable go down. एक लाइन छोड़ के लिखो दिस ड्रॉबैक में ही, एक लाइन छोड़ के लिखो. इफ मल्टीपल नोड स्टार्ट सेंडिंग डेटा एट सेम टाइम, इफ मल्टीपल नोड स्टार्ट सेंडिंग डेटा एट सेम टाइम, कॉमा इट विल लीड टू अ, आंसर आप दो. If multiple nodes start sending data at same time, comma, it will lead to a collision. Collision.
collision. Very good. It will lead to a collision. If multiple nodes start sending data at same time, it will lead to collision. It will lead to collision. Full stop. Use token to avoid this problem. Use a token to avoid this problem. Use a token to avoid this problem. जिसके पास टोकन वो डेटा ट्रांसफर करेगा और टोकन नहीं चाहिए तो टोकन आगे वाले को पास करेगा. उसका कुछ वापस डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है. यूज अ टोकन टू अवॉइड दिस प्रॉब्लम. सेकेंड, राइट डाउन रिंग टोपोलॉजी. रिंग टोपोलॉजी उसमें लिखो कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड इन सर्क्यूलर फैशन. कलेक्शन ऑफ मशीन्स कनेक्टेड इन सर्क्यूलर फैशन. Collection of machines connected in circular fashion. Ring का डायग्राम ड्रॉ करो विदाउट टोकन. वो येलो वाला टोकन में ड्रॉ करो विदाउट टोकन. वो तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाया था. रिंग का डायग्राम ड्रॉ करो. हाँ वो एरो दिखा सकते हो आप जो अंदर का एरो मैंने बताया. डायग्राम के बाद लिखो इट इज यूनिडायरेक्शनल. इट इज यूनिडायरेक्शनल. एंड देन यू राइट डाउन एक लाइन छोड़ के ड्रॉबैक्स. ड्रॉबैक्स ब्रैकेट में लिखने का सेम एज बस. एग्जाम में ऐसे लिख के मत आओ पाप लगेगा. ये इधर लिखने के लिए बोला है. ब्रैकेट में लिखो सेम एज बस. ऋषिका का मैसेज मैंने अभी देखा. सर चूके वो क्लियर हो गया. ओके ऋषिका थैंक यू सर. या थर्ड राइट डाउन स्टार टोपोलॉजी. स्टार टोपोलॉजी collection of machines connected to a central device. Collection of machines connected through a central device. Collection of machines connected through a central device. Example hub or a switch. Diagram draw karo.
डायग्राम के बाद लिखो, इट इज बाय डायरेक्शनल इन नेचर, मतलब क्या ए हब से बात कर सकता है, हब भी ए से बात कर सकता है, इट इज बाय डायरेक्शनल इन नेचर. और उसके बाद लिखो डिसएडवांटेज, सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर, डिसएडवांटेज सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर. दैट इज इफ the central device fails, that is if central device fails the entire network goes down. The entire network goes down. Okay. उसके बाद लिखो बस टो सॉरी मैश टोपोलॉजी, एवरी डिवाइस कनेक्टेड टू एवरी अदर डिवाइस इन द नेटवर्क, every device connected to every other device in the network. Sir, every device connected to every other device in the network. Every device connected to every other device in the network. Full stop. Diagram draw kar lo. अभी लिखो, दिस इज द मोस्ट रिलायबल टोपोलॉजी, दिस इज द मोस्ट रिलायबल टोपोलॉजी. दिस इज द मोस्ट रिलायबल टोपोलॉजी एज as there are multiple options to reach, as there are multiple options to reach as there are multiple option to reach the destination. ठीक है, ड्रॉबैक, ड्रॉबैक, इट इज वेरी कॉस्टली, इट इज वेरी कॉस्टली
as it needs n into n minus 1 the whole divided by 2 number of links. N into n minus 1 the whole divided by 2 number of links. N into n minus 1 divided by 2 number of links. और उसके नीचे लिखने का n मतलब number of nodes. n का क्या मतलब है? n का मतलब है number of nodes. अच्छा chapter 3 chapter 4 से आपके sums चालू हो जाएंगे. n मतलब number of nodes. Okay. हेलो सर. बोला सर. वो बस टोपोलॉजी और रिंग में मेरे को डिफरेंस क्लियर नहीं हुआ सर. क्या क्लियर नहीं हुआ? ये देख, ये है तेरा बस. समझा? हाँ सर. हाँ, अभी दिस इज ए, दिस इज बी, दिस इज सी, दिस इज डी. Is D directly connected to A? No. No. But in this case, this is A, this is B, this is C, this is D. Is D directly connected to A over here? Yes. Barabar. When I send packet, A se B ke paas jayega, B se C ke paas jayega, C se D ke paas jayega, D se A ke paas aayega. बट इन दिस केस जब ए पैकेट भेजेगा या से अज्यूम करो बी वॉन्ट्स टू सेंड पैकेट टू ए, तो पैकेट बी से पहले सी के पास जाएगा, फिर सी से डी के पास जाएगा, फिर यही पैकेट यही लाइन पे रिवर्स में आएगा सीधा ए के पास, बीच में रुकेगा नहीं. समझ रहे मैं क्या कह रहा हूं? एंड हेंस डी के बाद ये लॉजिकली सीधा कहां जाता है? A के पास जाता है. बट डी टू ए देर इज नो फिजिकल कनेक्शन, इसके लिए इसको बोला है लॉजिकल रिंग. ओके. समझा? हाँ सर. थैंक यू. या ओके. नाउ इन योर नोटबुक गिव द हेडिंग एज इंटरनेट, सॉरी इंट्रानेट, इंटरनेट एंड एक्स्ट्रानेट. इंट्रानेट, इंटरनेट, एक्स्ट्रानेट, ये हेडिंग दो. एंड मार्क दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर वाइवा. इंट्रानेट, इंटरनेट एंड एक्स्ट्रानेट. बढ़ू आगे? पे अटेंशन. यस सर. ये जो है ना, ये एक प्राइवेट नेटवर्क है. किसका? से कंपनी है जिसका नाम है एबीसी. ठीक है. एंड यहां पे दिस इज योर पब्लिक नेटवर्क. पब्लिक नेटवर्क. ओके. व्हेन आई गो इनसाइड दिस एबीसी, यहां पे एक डेटाबेस है अज्यूम. आई बिलीव सबको डेटाबेस का मतलब पता है. यहां पे एक डेटाबेस है. Assume the situation where employees of ABC can access the database only when they are in that private network. ठीक है. मतलब क्या? मतलब क्या? आप आपका मोबाइल फोन लेके जाओ, उनके नेटवर्क के वाईफाई को कनेक्ट करो एंड यू आर एबल टू एक्सेस द डेटाबेस.
बट कहां से? ओनली फ्रॉम दिस नेटवर्क क्लाइंट कैन बी एबल टू एक्सेस द डेटाबेस. तो ये जो फॉर्म होता है ये इसको हम लोग कहते हैं इंट्रानेट कम्युनिकेशन विद इन द सेम नेटवर्क. ठीक है, ये जो आपको दिख रहा है ना इसको हम लोग कहते हैं इंट्रानेट. इंट्रानेट इज कम्युनिकेशन बिटवीन द बिटवीन टू डिवाइसेस ऑफ द सेम नेटवर्क, उसको हम लोग कहते हैं इंट्रानेट. इज दिस क्लियर? जब बाहर वाला कोई डेटा एक्सेस करने की कोशिश करता है तो बाहर वाले को इन लोगों ने क्या करके रखा है? बाहर वालों को इन लोगों ने ब्लॉक करके रखा है. तो ये जो आपको दिख रहा है ना दिस इज द डायग्राम ऑफ इंट्रानेट. ठीक है, अज्यूम करो एबीसी एक कंपनी है अमेजॉन जैसी. ठीक है, अभी जरा यहां पे ध्यान दो. अगेन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, ये एक प्राइवेट नेटवर्क है ऑफ अ कंपनी से एबीसी, एक प्राइवेट नेटवर्क है, उसका ये डेटाबेस है और ये एक पब्लिक नेटवर्क है. और इधर एक क्लाइंट है. जब आपका क्लाइंट इसको एक्सेस कर पाएगा किसको? डेटाबेस को. सो अ डिवाइस ऑफ अ वन नेटवर्क इंटरैक्ट विद डिवाइस ऑफ अनदर नेटवर्क. तो ये जो रेड लाइन फॉर्म होता है इसको हम लोग कहते हैं इंटर. इंटर मतलब दो अलग अलग नेट. तो इट इज इंटरनेट. इंटरनेट मतलब क्या? कम्युनिकेशन बिटवीन टू डिवाइसेस ऑफ डिफरेंट नेटवर्क. समझ रहे मैं क्या बोल रहा हूं आपको? अच्छा, कैन यू टेल मी, आप जरा इधर देखिए, ये जो आपका डेटाबेस है ना क्लाइंट इसको रीड भी कर सकता है और राइट भी कर सकता है क्योंकि वो क्लाइंट जो है वो एबीसी नेटवर्क के अंदर है. सो मुझे अगर मेरा कंपनी दादर में है और मुझे वो एक्सेस करना है तो मैं मेरे घर के नेटवर्क से उसको नहीं कनेक्ट कर सकता हूं, मुझे फिजिकली दादर जाना पड़ेगा. और दादर जाके मैं क्या करूंगा? दादर जाके मैं मेरे दादर के ऑफिस के वाईफाई को कनेक्ट करूंगा, फिर मुझे उस डेटाबेस को एक्सेस मिलेगा. सिंस मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूं मुझे फुल एक्सेस मिला रीड एज वेल एज राइट. तो मैं यहां पे एग्जांपल देता हूं, ये एबीसी का एम्प्लॉई है. ठीक है, बट इधर जो क्लाइंट है, मेरे को बात बताओ, क्या आप अमेजोन पे आप खुद ऑफर डिसाइड कर सकते हो 50% ऑफ? क्या आप अमेजोन पे अलग अलग ऑफर्स दे सकते हो? क्या आप अमेजोन पे डिस्काउंट क्लेम कर डिस्काउंट खुद अपने मन से दे सकते हो? नहीं. तो जब बाहर वाला कोई क्लाइंट डेटाबेस को एक्सेस करता है तो इधर एक ही परमिशन है, आरओ. आरओ मतलब रीड ओनली, R/W मतलब रीड एज वेल एज राइट. ठीक है, बट आपके अमेजोन के लिए कोई स्पेशल ऐसे यूजर्स होते हैं जो उस कंपनी को बिलोंग नहीं करते हैं, जो उस कंपनी को बिलोंग नहीं करते हैं. तो दिस इज योर प्राइवेट नेटवर्क. कौन सा? एबीसी. यहां पे देर इज अ डेटाबेस. Who can access this database? Only the employee. कहां से? When that employee is in this private network physically.
यहाँ पे मैं अभी आपको दो नेटवर्क्स डिजाइन करके बताता हूं, दो, जरा यहाँ पे अच्छे से समझिए। ये एक क्लाइंट है, मतलब ये आप हो और आप मतलब पब्लिक यूजर डेटाबेस को कनेक्ट करता है, कौन सा एक्सेस, रीड ओनली एक्सेस। तो ये जो फॉर्म होता है ना, ये आपका इंटरनेट है, ये भी एक पब्लिक नेटवर्क है और ये भी एक पब्लिक नेटवर्क है, पर अमेज़न के साथ एक पब्लिक यूजर एसोसिएटेड रहता है जिसको हम लोग कहते हैं सप्लायर, जिसको हम लोग कहते हैं शॉपकीपर। तो ये एक क्लाइंट है जो एक शॉपकीपर है और ये क्लाइंट को इस डेटाबेस पे रीड और कुछ हद तक राइट एक्सेस अलाउड है। तो ये जो क्लाइंट है जो पब्लिक नेटवर्क का ही है, पर आम आदमी से उसको थोड़े ज्यादा प्रिविलेजेस मिलते हैं, तो ये जो नेटवर्क फॉर्म होता है उसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा नेट। इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा नेट। तो व्हाट इज एक्स्ट्रा नेट? व्हेन द क्लाइंट, व्हेन द पब्लिक क्लाइंट हैज एन एक्सेस ऑन द प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, मोर एक्सेस एज कंपेयर टू द आम आदमी, बट लेस एक्सेस एज कंपेयर टू द एम्प्लॉय ऑफ दैट कंपनी। कस्टमर से ज्यादा प्रिविलेजेस पर एबीसी के एम्प्लॉय से कम प्रिविलेजेस, इसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रानेट। इज दिस क्लियर एवरीवन? यस और नो? यस सर। ठीक है, सो चलो मेरे को बात बताओ, आप अपने कॉलेज में गए, आप आपके कॉलेज के वाईफाई को जब कनेक्ट करते हो तो आप कॉलेज के डेटाबेस को एक्सेस करते हो, ये कौन सा नेटवर्क है, इंटरनेट, इंट्रानेट या एक्स्ट्रानेट? आप बताओ। इंटरनेट। इंट्रानेट, परफेक्ट, क्योंकि वो सिर्फ आपके कॉलेज के नेटवर्क से एक्सेसिबल है। अभी आप घर आते हो और आपको वो डेटाबेस ना रीड करने को मिलता है ना राइट करने को मिलता है। ठीक है, ये आपका केस नंबर वन हुआ, इंट्रानेट। केस नंबर टू, आप घर पे आते हो, आप घर के नेटवर्क से आपके कॉलेज के डेटाबेस को कनेक्ट करते हो तो वो डेटा को सिर्फ रीड करने को देता है, तो ये कौन सा नेटवर्क हुआ बताओ? इंटरनेट। बट ये इंटरनेट हुआ, सिर्फ मैं क्या बोलता हूं, रीड करने को देता है भाई, बोला मैंने भाई। और आपके क्लास में ना सो कॉल्ड सीआर रहते हैं, तो सीआर को थोड़े तुमसे ज्यादा प्रिविलेजेस है बट टीचर से कम प्रिविलेजेस है। तो जब आपका सीआर खुद के घर पे बैठ के कॉलेज के डेटाबेस को जब रीड और कुछ हद तक मॉडिफाई कर सकता है तो वो पब्लिक यूजर विथ सम एक्स्ट्रा फीचर्स, उसको हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा नेट। समझा क्या? यस सर। यस सर। ठीक है, चलो लास्ट एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं। Amazon का एम्प्लॉई Amazon के नेटवर्क में जाके डिसाइड करता है डिस्काउंट कितना रहेगा, ICICI कार्ड को डिस्काउंट ऑफर देना है, SBI वालों को ऑफर देना है, एक्सिस बैंक को ऑफर देना है, तो ये कौन सा नेटवर्क हुआ? इंट्रानेट। इंट्रानेट, ये इंट्रानेट हुआ, वो उसके ऑफिस से जाके ही कर सकता है, मैंने ये बोला था, घर से नहीं, उसके ऑफिस में ही बैठ के कर सकता है, तो ये इंट्रानेट हुआ दोस्तों। जब आप एक्सेस कर सकते हो अमेज़न अपने घर पे बैठ के, तो क्या होगा बताओ? इंटरनेट। इंटरनेट, आप क्या आप डिसाइड कर सकते हो मेरे को 10% डिस्काउंट ही चाहिए, मेरे को 40% डिस्काउंट चाहिए? नहीं, आपको सिर्फ रीड ओनली एक्सेस है अमेज़न पे। और जब वो सप्लायर होता है ना अमेज़न का, जो बताता है स्टॉक्स में कितने आइटम्स बाकी है,
तो उस तरह से अमेजन के डेटाबेस को वो अपडेट करता है खुद के घर पे बैठ के, तो वो भी आपके जैसे एक आम इंसान ही है पर उसके पास थोड़े ज्यादा फीचर्स है, तो वो कौन हुआ बताओ? एक्स्ट्रानेट। वो जिस नेटवर्क में काम करेगा कौन सा हुआ? एक्स्ट्रानेट। वेरी गुड। सो राइट डाउन इन योर नोटबुक इंट्रानेट, इंटरनेट एंड एक्स्ट्रानेट। इंट्रानेट, इंटरनेट एंड एक्स्ट्रानेट, उसमें पहला लिखिए when two devices of the same network communicate, when two devices of the same network communicate, comma, it forms an intranet. When two devices of same network communicate, comma, it forms an intranet. For example, employee having read and write database access, employee having read and write database access only when it is in the private network. Only when it is in the private network. First diagram ke liye jagah chodo and then you write down internet. First diagram ke liye jagah chodo, then you write down internet. When the two devices of different network communicate, when two devices of different network communicate, comma, it creates internet. When two different network communicates, comma, it creates internet. It creates internet. For example, any customer accessing database in read-only mode. Any customer accessing database in read-only mode. In read only mode. Lika? Yeah. Okay. Third. When extranet. When a device from sorry aisa likho when two devices of different network communicate with added feature, when two devices of different network communicate with extra features. Communicate with extra features. For example, the supplier updating the database. The supplier updating the database from public network.
comma, has extra feature than other public user, has extra feature than other public user, okay, complete this three diagrams. Could you repeat the extranet part? What have you written? Tell me. When two devices of different networks communicate with extra features, and the supplier, the example part I have written. Okay. So supplier modifying the database having the extra features as compared to other public users. Having extra features as compared to other public users. Thank you, sir. Most welcome. Complete the diagram. Complete these three diagrams. Or a topic lenge and we would stop. Can you scroll a bit?
Shall we proceed? Yes, sir. Yes. Yes. Okay. So last in your notebook, write down types of network. Types of network. Types of network. Okay. When I'm talking about types of network, there are basically five types of network. ब्रैकेट में अच्छा उसमें सिर्फ इतना लिखो नंबर वन अच्छा बाद लिखने का हम बाद में करते हैं. टाइप्स ऑफ नेटवर्क लिख के छोड़ दो. मार्केट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. इन नेक्स्ट 5 to 10 minutes वी वुड कंप्लीट दिस. इसमें बहुत सारा लिखना है तो हम लोग इसका लिखने का काम नहीं करेंगे. मैं इसका हैंड रिटन कंटेंट आपके वी बुक पे अपलोड करा दूंगा ये वीक में. हैंड रिटन कंटेंट जिधर नेसेसरी है वो आपके वी बुक पे आपको मिल जाएगा. तो ब्रैकेट में सिर्फ लिख के रखिए रेफर वी बुक. रेफर वी बुक HW मतलब हैंड रिटन. रेफर वी बुक हैंड रिटन. रेफर वी बुक हैंड रिटन ब्रैकेट कंप्लीट. और अभी जरा सुनिए. There are basically 5 types of network. We actually start with a network known as a PAN, Personal Area Network. CAN, Campus Area Network. LAN, Local Area Network. MAN, Metropolitan Area Network. And WAN, Wide Area Network. ये याद रखने का. PAN, CAN, LAN, MAN, WAN. अभी आपको मैं एक्सप्लेन करता हूं. इन 5 मिनट्स यू विल कम टू नो व्हाट इज PAN, CAN, LAN, MAN, WAN. आपके घर पे आपके पास मोबाइल है, लैपटॉप है, होम थिएटर है. जब आप अपना मोबाइल आपके हेडफोन से जब आपका मोबाइल फोन आप लैपटॉप को कनेक्ट करते हो, लैपटॉप हेडफोन्स को कनेक्ट करते हो, तो ये जो एक छोटा सा नेटवर्क बनता है बिटवीन द डिवाइसेस, ये तुम्हारे डिवाइसेस का नेटवर्क है जिससे तुम्हारे डिवाइसेस एक दूसरे से बात कर सकते हैं. तो ये जो छोटा सा नेटवर्क बनता है इस नेटवर्क को हम लोग कहते हैं PAN. PAN स्टैंड्स फॉर पर्सनल एरिया नेटवर्क. व्हाट इज PAN? PAN stands for Personal Area Network. Personal Area Network का मतलब क्या है? The connection form between two or more private devices that belongs to you only. वो उसको हम लोग कहते हैं Personal Area Network. फिर जो थोड़ी देर पहले हम लोग ने draw किया था, याद है? Building A, Building B, Building C. It is of the same organization. So within the organization, when you form a network between building A, building B, building C, and allow the devices of ABC to communicate with each other, it is forming a CAN, campus area network. So मैंने क्या बोला? जब एक organization है और एक organization में आप उसके अंदर एक नेटवर्क छोटा सा बिल्ड करते हो जिसके वजह से बिल्डिंग ए, बिल्डिंग बी, बिल्डिंग सी एक दूसरे से बात कर सकते हैं, तो ये जो छोटा सा नेटवर्क बनता है ये है आपका CAN, कैंपस एरिया नेटवर्क. नाउ व्हेन आई कम टू लोकल एरिया नेटवर्क, इट इज योर नेटवर्क इन योर सोसाइटी. आपके पास एक कॉम सोसाइटी में आपका पास एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर रहेगा. वो आपके आजू बाजू के बिल्डिंग्स के बीच में एक नेटवर्क क्रिएट करेगा और उसको हम लोग कहते हैं लोकल एरिया नेटवर्क, LAN. इट इज द नेटवर्क विथ फ्यू सोसाइटीज. जब उस फ्यू सोसाइटीज के LANs को आप कलेक्ट करते हो तो आपको मिलता है MAN, मेट्रोपोलिटेरियन एरिया नेटवर्क. So, मुंबई इज अ मैन. मुंबई के अंदर जो छोटे छोटे नेटवर्क्स है मुंबई के रीजन्स के अंदर, दे फॉर्म अ LAN. एंड LAN के अंदर उस ऑर्गेनाइजेशन में जब और छोटे छोटे नेटवर्क क्रिएट होते हैं उसको हम लोग कहते हैं CAN.
एंड फाइनली जब मुंबई पुणे दिल्ली इन सब नेटवर्क को इकट्ठा करते हो आपको जो मिलता है वो है वैन. वैन मतलब क्या? वाइड एरिया नेटवर्क. इज दिस क्लियर एवरीवन? यस एवरीवन, इज दिस क्लियर? यस. ठीक है, मैंने एकदम सिंपल एक्सप्लेन किया हुआ है एंड ये सिंप्लिसिटी आपको इस डायग्राम में पता चलेगी. ये डायग्राम देखोगे तो आपको पता चलेगा. ये जो आपको इधर दिख रहा है ना, ये जो रेड में मैंने बनाया है, ये घर के अंदर उस प्राइवेट ओनर का नेटवर्क है. तो ये क्या बनेगा? ये जो दिख रहा है ये बनेगा आपका पैन. पैन मतलब क्या? प्राइवेट एरिया नेटवर्क. ठीक है, फिर ये एक बिल्डिंग है. ये बिल्डिंग के ये देखो इधर तीन बिल्डिंग्स है. तो एक सेकेंड ना, आपको और क्लियरली मैं एक्सप्लेन करता हूं. ये देखो, यहाँ एक छोटा नेटवर्क बनता है, यहाँ एक छोटा नेटवर्क बनता है, यहाँ एक छोटा नेटवर्क बनता है और ये एक दूसरे से बात करते हैं और ये लैन को कनेक्टेड है. तो ये जो बनेगा ना, दिस इज योर कैन कैंपस एरिया नेटवर्क. ठीक है, ये लैंड्स को जब आप इकट्ठा करते हो आपको मिलता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क. एंड जब आप इस वैन को कलेक्ट करते हो आपको मिलता है ये वैन. वैन मतलब क्या? वाइड एरिया नेटवर्क. समझा क्या आप लोगों को? यस सर. यस और नो? यस सर. यस सर. अच्छा चलो, मैं अभी आपको फटाफट पूछते जाओ, देखते कौन कौन आंसर दे सकते. इंडिया मतलब वैन. वैन. वाइड. वैन. इंडिया के अलग अलग स्टेट्स मतलब मैन. वो भी वाइड एरिया. मैन वो भी वाइड एरिया बोल सकते हो या मैं उसको मैन में लेके आता हूं. स्टेट्स के अंदर जो सिटीज है दे विल बी अगेन कमिंग अंडर मैन्स. और सिटीज के अंदर जो छोटे छोटे नेटवर्क्स है उसको मैं कहूंगा लैन. अभी फॉर एग्जांपल आपके आपके सोसाइटी में ना 10 बिल्डिंग्स है, तो आपका आईएसपी क्या करता है? आपका आईएसपी एक कॉमन नेटवर्क लेके आता है आपके सोसाइटी सेंटर पॉइंट में. इमेजिन करो. और आप क्या करते हो? आप वो 10 बिल्डिंग को कनेक्ट करते हो जिसके वजह से बिल्डिंग 1 कैन शेयर डेटा विद बिल्डिंग 10, बिल्डिंग 10 कैन शेयर डेटा विद बिल्डिंग 9. तो ये जो इंटरनल नेटवर्क बना ना, दैट इज योर कैन कैंपस एरिया नेटवर्क. एंड जब आप उस कैंपस एरिया नेटवर्क से इंटरनेट को कनेक्ट करते हो थ्रू योर आईएसपी, दैट बिकम्स योर लैन. एंड जब आपके घर पे जो छोटे छोटे डिवाइस आपके खुद के आपके ही दूसरे डिवाइस से बात करते हैं वो बनता है आपका पैन पर्सनल एरिया नेटवर्क. इज दिस क्लियर एवरीवन? यस सर. यस सर. क्या आपको ये भेजे में घुस गया एवरी वन ऑफ यू इन द क्लास? एवरी वन, आर यू श्योर अबाउट इट? चलो मेरे को इसका आंसर तो क्या आएगा? वैन. वैन. ओके, इसका आंसर क्या आएगा? लैन. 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 पढ़ो क्या लिखा है. विद इन अ बिल्डिंग और अ कैंपस. ऐसा लिखा है क्या? बिटवीन मल्टीपल सोसाइटीज या बिटवीन मल्टीपल बिल्डिंग्स एंड इंटरनेट. इंटरनेट वर्ड आया तो लैन. मल्टीपल विद इन द बिल्डिंग्स एंड कैन कैंपस बोला ना, तो इट इज कैन कैंपस एरिया नेटवर्क. ठीक है, ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया व्हाट इज इंटरनेट, इंट्रानेट एंड एक्स्ट्रानेट. देखो इंटरनेट मतलब यहां पे देखो मार्क किया है द वर्ल्ड. इंट्रानेट मतलब कंपनी ओनली और एक्स्ट्रानेट मतलब देखो सप्लायर कोलैबोरेटर्स एंड कुछ हद तक कुछ कस्टमर्स, नॉट ऑल कस्टमर्स. सो अपना ऑलमोस्ट चैप्टर नंबर 1 खत्म हो गया. ऑलमोस्ट नाउ यू टेल मी, आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझा है ईच एंड एवरी वन इन द क्लास? Yes. Everyone. ठीक है, आई हैव ट्राइड माई लेवल बेस्ट कि आपको मैं एकदम डाइल्यूट करके मैं नोट्स दे पाऊं. आपको समझ रहा है सबको जो मैंने आपको आज एक्सप्लेन किया अच्छे से? Yes, sir. ठीक है, सो आई वुड एक्सपेक्ट कि आपके और फ्रेंड्स भी ज्वाइन हो रहे हैं फॉर सी एन इन द नेक्स्ट लेक्चर.
ठीक है. सो वी वुड स्टॉप सिंस अपना फर्स्ट लेक्चर था तो मैं फुल 3 आवर्स नहीं खींच रहा हूँ. नेक्स्ट लेक्चर हाँ वुड बी एंटायरली 3 आवर्स. ठीक है. सो यस इज एवरीथिंग क्लियर टुडे. आज हम लोग ने क्या क्या देखा क्विकली फटाफट मेरे को बताओ. कंप्यूटर नेटवर्क का डेफिनेशन देखा, फिर हम लोग ने बात की अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेटवर्किंग डिवाइसेस, फिर हम लोग ने बात की डिवाइसेस के बाद किसमें किसके लिए बात की बताओ मुझे. आफ्टर डिवाइसेस हम लोग ने देखा टाइप्स ऑफ टोपोलॉजीज, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, और वो तो पहले ही देखा था टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन एंड वेज ऑफ कम्युनिकेशन. उसके बाद हम लोग डिवाइसेस पे गए थे, डिवाइसेस से हम लोग आए थे टोपोलॉजी पे, और टोपोलॉजी के बाद हम लोग आए थे ऑन द टॉपिक ऑफ लैन वैन मैन पैन कैन और इंटरनेट इंट्रानेट एक्सट्रानेट. इज दिस क्लियर? आज का लेक्चर आपको सबको समझ है एवरीवन? यस सर. एनी डाउट विद दिस? No, sir. Okay. So anyway, we would stop for the day today.